क्या आपको आपकी कार के अंदर स्टार्ट होते ही हमिंग साउंड या कैबिन के अंदर वाइब्रेशन फील हो रहे हैं? तो ये देखिए, इसे कहते हैं इंजन माउंटिंग। अगर ये पार्ट आपका वर्न आउट हो या वीक हो तो आपके इंजन के सारे वाइब्रेशंस आपको कैबिन के अंदर महसूस होंगे। रफ रोड्स पे वाइब्रेशन या नॉइस फील होना, साथ ही आपकी ड्राइव क्वालिटी भी स्मूथ ना होना, इसे कहते हैं वर्न आउट माउंटिंग्स की साइन। जैसे ही आप ये वर्न आउट माउंटिंग रिप्लेस करोगे तो आपकी ड्राइव क्वालिटी भी हो जाएगी स्मूथ, कैबिन होगी वाइब्रेशंस फ्री एंड हमिंग साउंड जीरो। अगर आप भी आपकी कार में ये सिमिलर प्रॉब्लम फील कर रहे हो तो तुरंत कीजिए आपकी कार की वर्न आउट इंजन माउंटिंग रिप्लेस। और ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए डू फॉलो ब्रूम्स ऑटोमोटिव। थैंक यू।